हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही एलिगेंट और स्टाइलिश से ब्लाउज़ की बैक नेक डिज़ाइंस, जिन्हें आप इजीली खुद भी क्रिएट कर सकते हैं और अपने टेलर से भी करवा सकते हैं। यहाँ पर आपके साथ डोरी लटकन के साथ लूप की डिज़ाइनिंग के, पाइपिंग के, इसके अलावा प्लेट स्टाइल में फैब्रिक की डिज़ाइनिंग के बहुत ही प्यारे और स्टाइलिश से डिज़ाइन शेयर किए गए हैं, जिन्हें आप शमूस, सेल, कतान, जामावार, प्लेन, प्रिंटेड और बनारसी फैब्रिक पर इजीली बना सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर लेसेस की डिज़ाइनिंग के साथ कटवर्क, कटाव स्टाइल में बहुत ही प्यारे और स्टाइलिश डिज़ाइंस भी शेयर किए गए हैं, जिन्हें आप इजीली बना सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी डिज़ाइन पसंद आता है, आप इजीली स्क्रीनशॉट लेके उससे स्टिच कर सकते हैं। ये डिज़ाइंस आपके सिंपल ब्लाउज़ को बहुत ही एलिगेंट और स्टाइलिश लुक देंगे, तो इन डिज़ाइंस को मस्ट ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको ये डिज़ाइंस बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइंस कैसे लगे। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि कोई भी डिज़ाइन मिस ना हो। अगर आप इस तरह की डिज़ाइनिंग के मज़ीद आइडियाज़ सीखना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल पर इसकी बहुत ही प्यारी और स्टाइलिश कलेक्शन मिल जाएगी। प्लीज़ मेरे चैनल का विजिट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। वीडियो को देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए।